वेलकम टू माय चैनल। बच्चों, आज हम सीखेंगे डिफरेंस बिटवीन ए एंड ई साउंड। बच्चे, जब हम आपको डिक्टेशन बोलते हैं तो डिक्टेशन में क्या होता है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि हम उसमें ए लिखें या ई लिखें। ए और ई साउंड में काफ़ी बच्चों को कंफ्यूजन रहती है, तो उस कंफ्यूजन को आज हम दूर करेंगे। देखिए बच्चे, मैंने यहाँ कुछ लेटर्स लिखे हैं, बा, एट, बैट, और यहाँ मैंने सामने लिखा है बा, एट, बैट। बच्चे, जब बैट पढ़ते हैं तो उसमें ए साउंड की वॉइस आती है। बा, एट, देखिए बच्चे, इसमें हमारी लॉन्ग साउंड आई, और बा, एट तो इसमें हमारी शॉर्ट साउंड आई। ओके, नेक्स्ट देखिए मैट, मा, एट, मैट, मा, एट, मैट तो इसमें हमारी कैसे हुई, एट, और इसमें मैट, एट, ए की साउंड आएगी और इसमें ए की, मैट। ओके, तो आपने इसमें डिफरेंस करना है कि आपको जब डिक्टेशन बोली जाती है आपका पूरा ध्यान सुनने में जाएगा कि मैम कैसे बोल रही हैं। आप माउथ को देखेंगे कि माउथ अगर ज़्यादा ओपन हो रहा है बच्चे तो मैट, तो यानी कि आपको ए लगाना है, और अगर हमारा माउथ कम ओपन हो रहा है मैट, तो क्या लगाना है, हमें ई लगाना है। ओके, नेक्स्ट देखिए मैंने लिखा है मैन। अगर हम बोलेंगे मैन, मा, एन, और यहाँ मैंने बोला मेन, मा, एन, तो यहाँ पे हमारा क्या हुआ, देखिए माउथ कम ओपन हुआ और इसमें हमारा माउथ ज़्यादा ओपन होगा। तो आपको यहाँ पे लॉन्ग साउंड आएगा और यहाँ पे शॉर्ट साउंड की वॉइस आएगी। बैड, बा, एड, जब आप रीड करेंगे तो आपको साउंड का भी पता चलेगा कि कौन सी साउंड आ रही है, लॉन्ग साउंड आ रही है या शॉर्ट साउंड आ रही है। बा, एड, बैड, और यहाँ हमने लिखा है बेड, बा, एड। देखिए इसमें माउथ हमारा कैसे हुआ, लॉन्ग हुआ या शॉर्ट, शॉर्ट माउथ ओपन हुआ है और इसमें हमारा लॉन्ग माउथ ओपन हुआ है। सेट, सा, एट, सेट, और यहाँ मैंने लिखा है सेट, सा, एट। ओके, तो हमारा जो ए साउंड होता है बच्चे, उसमें हम कहते हैं ए, ब, एट, मा, एट, मा, एन, बा, एड, सा, एट। ओके, और जब हम ई साउंड के वर्ड लिखते हैं बच्चे तो उसमें हमारा कम माउथ ओपन होता है, शॉर्ट वॉइस आती है। ओके, शॉर्ट साउंड होता है जैसे बा, एट, मा, एट, मा, एन, बा, एड, सा, एट। ओके, अब देखिए ये है पेन, तो हम कैसे बोलेंगे, पा, एन, हमारा माउथ लॉन्ग साउंड आई और माउथ ज़्यादा ओपन हुआ। पेन, तो इसमें हमारा माउथ कम ओपन हो रहा है और इसमें किसकी आवाज़ आई, शॉर्ट साउंड की, पेन। लैड, ला, एड, और यहाँ लिखा है लेड, ला, एड, तो इसमें हमारा कम माउथ ओपन हो रहा है। तो आपको ये डिफरेंस पहचानना है माउथ से और साउंड से। ओके बच्चे, आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो बच्चे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए। ओके किड्स, बाय बाय। लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलना।